ये देखो इस तरह क्रिम्प करते हैं, दबा के। और ठीक है, ये देखो कितना अच्छा क्रिम्प हुआ है। मैं तो फिंगर का इस्तेमाल कर लेती होती हूँ, बार बार टेल कॉम उठाओ, ये वो उठाओ। ये देखो ऐसे रखा और बालों को अंदर की तरफ करिए। उसको अपनी तरफ खींचना नहीं है, ठीक है, उसको इस तरफ को करके फिर करना है। खींचोगे तो वो फिर वेव नहीं आएगा उस तरह से। और जितना इसको हम बारीक लेंगे ना उतना अच्छा आएगा। अच्छा थोड़ा सा ना फिंगर छोड़ के करना है, वरना ना हीट जाती है तो क्लाइंट ये समझता है कि हमारे सर पे लग गया है। लग गया। लगता नहीं है, लेकिन इसकी हीट जाती है जब ज़्यादा गर्म हो जाता है ना तो फिर हीट जाती है। ये देखो कितनी जल्दी हुआ और कितना वॉल्यूम आया इसमें। एक तो पतला लेना है फर्स्ट, और 1 फिंगर छोड़ के 1/2 इंच हेड से। हम फुल नहीं करेंगे क्योंकि हमने सिर्फ क्राउन पे वॉल्यूम देना है, बैक पे तो कर्ल्स आएंगे ना नीचे, तो हमने सिर्फ क्राउन पे करना है बस। जहाँ जहाँ हमने वॉल्यूम देना है। बैक कॉमिंग तो इसमें है ही नहीं। यस नहीं। अगर वो आपकी स्पेस से बाहर नहीं कर रहा है तो उसको हाथ से ऐसे सेट करते जाओ। और जल्दी जल्दी काम करते हैं क्योंकि क्लाइंट्स का रश होता है। हाथ से पहले सुलझा लिया, नीट रखा। आपने इसको हल्का सा ऐसे प्रेस करके करना है आगे को। चलो बारीक बारीक सी लाइन लो। देखो वो स्पेस से बाहर जा रहा है, उसके उसको अंदर को करो हाथ से। ऐसे इसको नीट करो। गुड। ठीक है। अब ये देखो, अब ये इसमें गैप है, आप इसको छोड़ दो। आप पहले यहाँ से लो, इस तरह से इतना पोर्शन। पहले आप इसको कान को बचा के अपनी तरफ खींचना नहीं, ढीला छोड़ के हेयर्स को। गुड, ठीक है।